living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चिकन चीज़ बॉल, जिसके लिए हमें चाहिए आलू 2 से 3 जो कि मैंने पहले से बॉईल कर लिए हुए हैं, क्रम्स, चीज़, चिकन, अंडे, काली मिर्च, दादरी मिर्च, नमक, सूखा धनिया और शिमला मिर्च। अब इसे मिक्स करते हैं। सबसे पहले एक बोल लेंगे, उसमें डालेंगे हम सारे आलू। इसमें हम डाल देंगे चिकन, शिमला मिर्च, नमक इस पे ज़रूर डालेंगे, सूखा धनिया 1 चम्मच, दादरी मिर्चें, काली मिर्च इस पे ज़रूरत, अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ी सी चीज़ और इसे हम कर देंगे बंद। Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. ये देखिए हमारे बॉल बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे क्रम्स और अंडे में डिप करके फ्राई करेंगे। सबसे पहले हम अंडे में डिप करेंगे। ये देखिए change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. हमने इसे क्रम्स और अंडे लगा के रेडी कर लिया है। अब हम अपना ऑयल गरम करेंगे और इसे फ्राई करेंगे। हमारा ऑयल बहुत अच्छी तरह गरम हो चुका है। आंच हम हल्की करेंगे और इसे 1 बाय 1 करके इसे डीप फ्राई करेंगे। हमारी चिकन चीज़ बॉल बिल्कुल तैयार हैं। आप इसे केचप और मायोनीज के साथ सर्व कर सकते हैं। देखिए हमारी चिकन बॉल बिल्कुल तैयार है। ये देखिए बहुत क्रिस्पी और ये चीज़ी बने हैं। ये देखें इसमें चिकन चीज़ कैसे इसमें नज़र आ रही है। हमारी चिकन चीज़ रोल तैयार है।
आप इसे केचप या मायोनीज के साथ सर्व कर सकते हैं। इसे आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स पे मुझे बताइएगा कैसे बने हैं। ये बहुत क्रिस्पी बने हुए हैं और चीज़ी हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want